तो बेस्ट पीसी अंडर 50,000 टू 55,000 जो है आज हम देखने वाले हैं। तो सो है गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल टॉक्सिक टेक पेज। और आज की इस वीडियो में हम लोग बिल्ड करने वाले हैं एक ऐसे पीसी को जो कि 50 से 55,000 के बीच में बन जाएगा और जो है आसानी से उसमें आप जो है बढ़िया तरीके से गेमिंग, स्ट्रीमिंग, कोडिंग वगैरह और जो भी आपका काम है वो आप आसानी से इसमें कर सकते हो, वो भी अच्छे एफपीएस के साथ में, जो कि दिखने में भी जो है एक फुल सेटअप होगा जिसमें कि आपका मॉनिटर से लेके कीबोर्ड वगैरह सब कुछ जो होगा और जिसके अंदर आप जो है बहुत सारे गेम को तो अल्ट्रा एचडी भी खेल सकते हो, वो भी बहुत अच्छे एफपीएस के साथ, और कुछ को आप 60 एफपीएस पे भी अच्छे तरीके से खेल सकते हो। किसी भी पीसी बिल्ड के अंदर जो है मेन चीज़ जो ज़रूरत होती है वो होती है उसके अंदर लगने वाले कंपोनेंट के बारे में। तो यदि आप एक ऐसा पीसी बिल्ड करना चाहते हो जो कि फ्यूचर प्रूफ हो, तो उसके लिए ज़रूरत है अच्छी चीज़ों की, जैसे कि अच्छा ग्राफिक कार्ड, अच्छा प्रोसेसर। तो इस वाले बिल्ड में हम जो है इंटेल भी ले सकते थे, बट इसमें हम राइजन लेने वाले हैं। इंटेल के साथ आप जो है थोड़ा सस्ते में और भी अच्छा पीसी बिल्ड आप जो है कर सकते हो। बट इस वीडियो में आज जो है हम लेने वाले हैं AMD की तरफ से आने वाला राइजन। और सबसे अच्छी बात, हम जितने भी कंपोनेंट इसमें यूज करेंगे वो सब के सब आपको अमेज़ोन पे मिल जाएंगे। तो अपने पीसी के लिए जो सबसे मेन ज़रूरत है प्रोसेसर, तो वो हम यूज करने वाले हैं। इंटेल के साथ हम जा सकते थे, बट इसमें हम यूज करने वाले हैं AMD की तरफ से आने वाला AMD राइजन 5 3600 डेस्कटॉप प्रोसेसर, जिसकी मैं बात करूं 6 कोर एंड 12 थर्ड्स के साथ ये आता है। 35 MB की कैशे मेमोरी इसमें मिल जाती है। बेस क्लॉक 3.6 गीगाहर्ट्ज़ मिल जाती है। मैक्सिमम बूस्ट क्लॉक की बात करूं तो 4.2 गीगाहर्ट्ज़ मिल जाती है। इसकी बात करूं तो ये जो है 32,000 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर जो है DDR4 रैम को सपोर्ट करता है। सेकंड में बात करूं इसके बारे में तो ये PCI Gen 4 को भी सपोर्ट करता है। ये आपको बेसिकली 10,000 के आसपास मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। तो इस बजट के अंदर 10,000 के बजट के अंदर जो है ये एक बेस्ट पीसी प्रोसेसर है, क्योंकि थोड़ा ओल्ड है बट आज भी जो है इसके अंदर एडिटिंग, स्ट्रीमिंग, लाइव जो है गेमिंग और मैं बात करूँ मल्टीटास्किंग, वो आप आसानी से कर सकते हो बाकी के प्रोसेसर की तुलना में आज भी। सेकंड अपना इसमें ले सकते हैं वो है AMD 500 सीरीज़ राइजन 5 5500। ये अभी 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। 19 MB की कैशे मेमोरी इसमें देखने को मिलती है आपको। हाँ, कैशे मेमोरी में उससे कम है। परफॉर्मेंस की बात करूँ तो गेमिंग के अंदर राइजन 5 5500 जो है वो थोड़ा सा बेस्ट है। बाकी यदि आप राइजन 5 3600 के साथ जाते हो तो उसमें ओवरऑल जो निकल के आती है परफॉर्मेंस वो बेस्ट है। और जब आप कोई भी पीसी बिल्ड करते हो तो उसके अंदर ग्राफिक कार्ड लेते हो, तो ग्राफिक कार्ड यदि आप PCI Gen 3 लेते हो तो वो जो है उसके साथ राइजन 5 5500 के साथ नहीं चलने वाला। वो जो है आप राइजन 5 3600 के साथ PCI 3 और PCI 4 कोई सा भी लगा सकते हो। किसी भी जब भी आप गेमिंग पीसी बिल्ड करते हो तो उसके अंदर जो है मेन चीज़ की ज़रूरत होती है वो FPS निकाल के देने के लिए, वो चीज़ ये आपका जो है प्रोसेसर और उसी के साथ आपका ग्राफिक कार्ड होता है। मेन चीज़ तो यही है जो आपको जो ज़्यादा FPS निकाल के देती हैं। बाकी बाकी के कंपोनेंट भी सभी जो है इम्पोर्टेंट होते हैं। सेकंड कंपोनेंट की हम बात करने वाले हैं वो है मदरबोर्ड। क्योंकि मदरबोर्ड पे सारा जो सिस्टम है ये सेटअप होने वाला है, तो एक ऐसा मदरबोर्ड जो इसको बेटर क्वालिटी प्रदान करे, वो हमारे लिए फ्यूचर प्रूफ भी हो, तो उसकी यदि मैं बात करूँ तो वो हो सकता है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450DS3H। ये जो है वाईफाई ब्लूटूथ वेरिएंट के साथ में भी आता है और इसका प्राइस की बात करूँ तो वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, लगभग 8,000 के आसपास आपको मिल जाता है। ये AMD राइजन 5 सीरीज़ को जो है अच्छे से सपोर्ट करता है, हाई क्वालिटी है। इसी की बात करूँ मैं, इसके अंदर DDR4 रैम को सपोर्ट करता है। 4 इसमें रैम स्लॉट आपको देखने को मिलते हैं। 8GB फ्यूजन 2.0 मिल जाता है, मतलब 8GB स्ट्रिप्स को आप जो है कंट्रोल कर सकते हो। उसी के साथ मैं बात करूँ, जब आप वाईफाई और ब्लूटूथ वेरिएंट आप लेते हो तो वो जो है आपका इस प्राइस रेंज के अंदर किसी भी मदरबोर्ड में नहीं मिलता, सिर्फ इसी के अंदर मिलता है। M.2 NVMe स्लॉट भी मिल जाता है, वाईफाई मिल जाता है, ब्लूटूथ मिल जाता है, और कुल मिला के बात करूँ तो ये वन ऑफ द बेस्ट है इस बजट के अंदर। यदि आप बजट को थोड़ा सा डाउन करना चाहते हो तो AS ROG की तरफ से आने वाला B450 R4.0 सॉकेट आप ले सकते हो। इसके अंदर जो है ड्यूल रैम स्लॉट मिल जाता है। और बात करूँ मैं NVMe M.2 NVMe आपको देखने को मिल जाता है इसके अंदर।
बाकी कुछ चीज़ों में इसमें भी जो है आपको कटौती मिलती है, जिसके कारण इसके प्राइस में जो है डाउनफॉल आ जाता है। तो यदि आप जो है अपना बजट को कम करना चाहते हो तो इसके साथ जा सकते हो। नेक्स्ट कंपोनेंट जो मेन होता है वो होता है रैम। तो रैम के लिए इसमें आप यूज़ कर सकते हो एक्सपीजी डाटा की तरफ से आने वाली D30, जो कि 32,000 मेगाहर्ट्ज़ पे जो मिलती है। आप इसमें जो है 8 GB रैम कम पड़ने वाली है, इसलिए 16 GB जो है आप सिंगल स्टिक, या फिर आप जब B450DS3H को लेने वाले हो तो उसमें जो है आपको ड्यूल 2 रैम आपको लेनी चाहिए। तो ये लगभग आपको 2000 के आसपास मिल जाती है मार्केट के अंदर सिंगल स्टिक 8 GB की। तो यदि आप 2 रैम लगाते हो तो ड्यूल चैनल आपको इसमें सपोर्ट मिल जाएगा ड्यूल चैनल का, जिससे आपके परफॉर्मेंस और भी निकल के आएगी। सेकंड, आप जो इसका जो ऑप्शन है वो है किंगस्टन की तरफ से आने वाली किंगस्टन फ्यूरी बीस्ट। ये भी जो है दिखने में एक बहुत ही फ्यूचरिस्टिक एंड प्रीमियम लुक वाली एक जो है रैम है, जिसके प्राइस के बात करूँ अराउंड 2000 एंड के आसपास मिल जाएगी आपको। और जब भी आप पीसी हमने बिल्ड किया उसमें विंडोज़ के लिए इंस्टॉल करनी होती है, तो पहले हार्ड ड्राइव लेते थे, लेकिन आजकल SSD लेनी पड़ती है M.2, क्योंकि M.2 की रीड एंड राइट स्पीड जो है वो हार्ड ड्राइव से कई गुना ज़्यादा होती है और SATA SSD से भी ज़्यादा होती है। तो या तो आप SATA SSD के साथ जाओ या फिर NVMe के साथ। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप M.2 NVMe के साथ जाओ, वो भी किंगस्टन की NV2 NVMe के साथ, जो कि PCI Gen 4 को सपोर्ट करती है। उसी के साथ मैं बात करूँ इसके प्राइस की, तो वो अराउंड 3000 के आसपास आपको मिल जाती है। सेकेंडरी इसका ऑप्शन वो है WD की तरफ से आने वाली WD ब्लू। इसकी मैं यदि बात करूं तो ये जो है PCI Gen 3 को सपोर्ट करती है, PCI Gen 4 को सपोर्ट नहीं करती है, इसलिए वो थोड़ा डाउनफॉल आपको देखने को मिल सकता है। प्राइस की बात करूं तो बहुत ज़्यादा इनमें डिफरेंस नहीं है WD की SN570 और किंगस्टन NV2 के अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है प्राइस में से। तो आप किसी के साथ जा सकते हो। नेक्स्ट अपना कंपोनेंट होने वाला है मेन, वो है ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड की मैं बात करूं तो आप नया भी ले सकते हो, पुराना भी ले सकते हो। बेसिकली मार्केट में आपको जो बताया जाता है वो थोड़ा सा जो है इस वाले रेंज में आने के बाद भी थोड़ा डाउनफॉल बताया जाता है, जैसे कि 1650। तो आज मैं आपको रिकमेंड करूंगा पहले तो कि आप जो है यूज मार्केट के अंदर जाओ और वहाँ से जो है एक बढ़िया सा RTX सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड जो है आप उठा लो, वो थोड़ा अच्छा रहेगा, बट उसमें रिसर्च की ज़रूरत होती है। तो उसकी मैं बात करूँ कि RTX सीरीज़ में जो है आपको जो मिल सकता है आपको, उसकी मैं यदि बात करूँ तो वो हो सकता है RTX 2060, जो कि वैसे मैं बात करूँ कि 8 GB जो है DDR6 रैम के साथ वी रैम के साथ आपको मिल जाता है। ये जो है वन ऑफ द बेस्ट है RTX सीरीज़ का, स्टार्टिंग का जो है ये है ग्राफिक कार्ड। और आपको जो है ये अराउंड मार्केट में 13 to 14,000 के अंदर जो है ये मिल जाता है यूज्ड मार्केट के अंदर। तो इसके साथ जो है आप जा सकते हो। RTX सीरीज़ का है, सबसे मेन बात तो ये है। और वैसे भी 2060 की जो है परफॉर्मेंस वो भी जो है इतनी डाउन नहीं है, अच्छी है इसकी प्राइस के हिसाब से। बाकी नए के साथ जाने चाहते हो तो एक आपको मैं बताता हूँ, Radeon RX 580 के साथ आप जा सकते हो, जो कि अराउंड 12,000 के अंदर आपको जो है मिल जाता है, आपको अमेज़ोन पे मिल जाएगा। इसकी मैं बात करूँ तो ये जो है HDMI पोर्ट मिल जाता है उसी के साथ। कन्फर्मेशन की बात करूँ, क्योंकि ये जो है थोड़ा सा पुराना है, 2017 में आया था, बट परफॉर्मेंस की मैं बात करूँ तो वो जो है आज भी इसकी वैसी ही की वैसी ही है, और ना ये कोई स्कैम है। बट ये भी जो है एक तगड़ा जो है आपको FPS निकाल के देने वाला है गेम के अंदर। ये बेसिकली जो है खूब सारे FPS, और इसमें भी जो है आप 1080p गेमिंग जो है नॉर्मली आप कर सकते हो 60 FPS पे, उसी के लिए डेडिकेटेड ये बना है। बाकी और तो आपको जो है इसके अंदर यदि आपको सस्ता मिल जाए तो वो भी आप भी देख सकते हो, इसके साथ भी यदि आपको मार्केट में यूज। बट ये भी जो है बेस्ट है 12,000 के अंदर, क्योंकि इस पर अभी जो है खूब सारा डिस्काउंट चल रहा है। FPS तो ये आपको भर के निकालने देने वाला है, चाहिए आप FPP में खेलो या फिर TPP के अंदर खेलो, कोई सा भी गेम खेलो, FPS में आपको जो है डाउनफॉल नहीं देखने को मिलेगा। कुछ FPS जो है आप इसमें देख सकते हो कि Battlefield 1 में कितना दे रखा है, कितना क्या दे रहा है। और इसकी प्राइस तो जो है आपको मिल ही जाता है। सेकंड अपना ऑप्शन इसका है वो AS ROG Intel Arc
A380 जो है 6 GB आपको DDR6 रैम के VRAM के साथ आपको मिल जाता है, जो कि इसका ऑप्शनल है। ये भी जो है एक तगड़ा एक ग्राफिक कार्ड मैं आपको बोलूँगा, जो कि आपको खूब सारे FPS निकाल के देने वाला है। FPS में आप डाउनफॉल नहीं देख पाएंगे, चाहे आप गेमिंग करें, चाहे स्ट्रीमिंग करें, चाहे आप जो है 4K वीडियो आप इंजॉय करें, एंटरटेनमेंट से लेके हर एक चीज़ के अंदर जो है डाउनफॉल ये नहीं देखने को मिलेगा, जो कि है इंटेल आर्क 380 के अंदर। तो इसकी प्राइस की यदि मैं बात करूं तो ये लगभग 15,000 के आसपास आपको मिल जाएगा, बट यदि आप कार्ड वगैरह लगाते तो और भी सस्ता हो जाएगा। नेक्स्ट अपना कंपोनेंट है पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई इस बिल्ड के लिए 550 वोट की जो है NF रहेगी, बट फ्यूचरिस्टिक के लिए हम जो है इसमें 650 भी कर सकते हैं। तो 550 के लिए आप डीप कूल की PF 550 के साथ जा सकते हैं, जो कि एक 18+ स्टैंडर्ड की जो है। यदि आप 650 करना चाहते हो फीचर प्रूफिंग के लिए, तो आप डीपकूल की PF 650 18+ पावर सप्लाई के साथ आप जा सकते हो। नेक्स्ट अपना कंपोनेंट है वो है कैबिनेट। तो कैबिनेट के अंदर जो है एंटी स्पॉट्स जो है वन ऑफ द बेस्ट ब्रांड है। तो इसमें आप यूज़ कर सकते हो NX292, जिसके के अंदर आपको फ्रंट में 3 प्री इंस्टॉल्ड जो है फ़ैन मिल जाते हैं, RGB फ़ैन। पीछे की तरफ एक नॉन RGB फ़ैन मिल जाता है, बट इनको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। ये अराउंड 33 जो है 3300 के आसपास आपको मिल जाएगा। इसके अंदर आप देख सकते हो एक बढ़िया सा जो है एयर फ्लो आपको देखने को मिल जाएगा। 4 जो आपको स्लॉट दिए गए हैं फैन के, जो 3 फ्रंट में लगे हुए हैं, एक पीछे की तरफ, बाकी डेडिकेटेड आपको जो है नीचे की तरफ स्लॉट मिल जाएगा पावर सप्लाई का। नेक्स्ट अपना कंपोनेंट है LG की तरफ से आने वाली 22 इंच की एक LED मॉनिटर, जो कि एक कर्व्ड मॉनिटर है, जो कि इस वाले बिल्ड के लिए बेस्ट रहेगा। इसकी यदि मैं बात करूं तो ये अराउंड 8,000 के आसपास आपको मिल जाएगा। 22 इंच का जो है एक LCD डिस्प्ले जो है ये है। नेक्स्ट कंपोनेंट अपना जो आने वाला है कीबोर्ड एंड माउस, वो आप जा सकते हो जेब्रोनिक्स जेब ट्रांसफॉर्मर के साथ, जो कि 1300 आपको जो है मिल जाएगा। यही था आज का बिल्ड, जो कि अपना रहने वाला है 50,000 से 55,000 के बीच के अंदर, जिसके अंदर आपको कि एक बढ़िया FPS वाली परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलने वाली है। बाकी ज़्यादातर आपको जो है यदि इसका अलग अलग जगह से ख़रीदते हो तो भी इसका कॉस्ट आप देख सकते हो। यदि आप Ryzen 5 3600 के साथ और RX 2060 के साथ जाओगे तो भी 55 से नीचे रहेगा। यदि आप AMD RX 580 के साथ जाओगे तो ये 51,000 हो जाएगा। और यदि आप अलग अलग उनके साथ भी जाओगे जो हमने सजेस्ट किए हैं, तो ये बजट जो है 50 से 55 के बीच में ही रहने वाला है, उससे ज़्यादा ये नहीं जाने वाला है। और इसी के साथ एक जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़, आप इनमें से किसी भी कंपोनेंट के साथ चले जाइए, FPS की बौछार आपको देखने को मिलेगी। कुछ गेम तो ऐसे भी होंगे जिनको आप 4K में भी जो है इंजॉय कर सकते हो। बाकी लगभग गेम के अंदर यदि आप जो है 1080p पे खेलोगे तो बढ़िया FPS मिलेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।